समझना काफ़ी मुश्किल लग रहा है। दोस्तों, आप सभी को हमारे चैनल टीवी ब्लॉगर नंबर 1 में स्वागत है। तो दोस्तों, आज है 7 फरवरी। तो दोस्तों, आज हम आ चुके हैं, तो चकरधरपुर आ चुके हैं। तो इस वीडियो में आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ जय भोले का जो है टेस्टिंग होगा अभी, और टेस्टिंग का फुल वीडियो आप लोगों को इस वीडियो में मिलेगा। तो आप लोग हमारे इस वीडियो में बने रहें और फुल एंजॉय कीजिए। बस डीजे वगैरह जो है स्टार्ट हो चुका है, और आप लोग सेटअप का लुक देखिए कैसा है। आप लोग जो है कमेंट कीजिए कैसा है लुक सेटअप का। और जो है इसमें 49 बेस लगा हुआ है, लाइन एरे, ये क्या बोलते हैं, ट्विटर प्रेशर मीट वगैरह सारा कुछ लगा हुआ है, और मशीन वगैरह इसके पीछे ही सारा अरेंज किया गया है। और अभी जो फ़िलहाल डीजी को जो है स्टार्ट कर दिया गया है। तो आप लोग जो है हमारे वीडियो में बने रहें। देखिए उधर में जो है डीजी, एक डीजी स्टार्ट हुआ है, 2 डीजी स्टार्ट हो चुका है, तीसरा डीजी जो है वहाँ देखिए स्टार्ट करने जा रहा है तीसरा डीजी को। तो आप लोग हमारे वीडियो में एंड तक बने रहें। आप लोगों को टेस्टिंग सारा कुछ दिखाएंगे, टेस्टिंग वगैरह, और देख सकते पीछे का वायरिंग। तो आप लोग बस वीडियो में बने रहें और फुल वीडियो का मज़ा लीजिए। और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कैसा लगा टेस्टिंग और सारा कुछ। तो बस आप लोग वीडियो में बस बने रहें एंड तक। तो ये देख सकते हैं यहाँ तो पूरा एम्पलीफायर का अरेंजमेंट कितना ही बड़ा है, और इधर में पूरा वायरिंग वगैरह हो चुका है। और इधर से कुछ बैक साइड में कुछ ऐसा लग रहा है देखने में। और अभी जो है मुकेश भाई यहाँ पे आ चुके हैं, और डीजे वगैरह पूरा स्टार्ट कर दिया गया है। मुकेश भाई इधर में देखिए बता रहे कनेक्शन वायरिंग का, और देख सकते हैं वायर का पूरा एकदम बौछार इधर में। और मुकेश भैया किधर गए, इधर भी मतलब यहीं पे थे फिलहाल, वो यहाँ पे है अभी। यहाँ पे मतलब मशीन को ऑन कर रहे हैं, और धीरे धीरे पूरा सेटिंग करके पूरा बाजा को जो है ऑन किया जाएगा। अभी एक एक करके सारा मशीन को जो है ऑन किया जा रहा है, देख सकते इधर में। और यही हमारे मुकेश भैया जो है जय भोले, मतलब इन्हीं का ऑनर। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहे एंड तक, आप लोग को टेस्टिंग दिखाएंगे और सारा कुछ। और देख सकते हैं इसमें जो ATI Pro 40+ उसमें बजने वाला 30 पीस है। और उधर में मतलब सारा जो अरेंजमेंट है सारा ATI Pro सीरीज़ का ही है। और उधर में छोटा सा मिक्सर, जो कि छोटा है बट धमाका उसका बड़ा ही रहता है, ठीक है आपको बताएगा। और आपको उधर में दिखाते हैं डीजी वगैरह कितना KVA का है और कितना पीस है। और बैक साइड से थोड़ा देखिए, बैक साइड से देखिए वायर का बौछार कैसा है। तो कुछ ऐसा है, लग रहा है लाइव टू लाइव फिजिक्स देख रहे हैं आप। 10th 12th में वो फिजिक्स हमें टफ लगता था, और यहाँ ये समझना काफ़ी मुश्किल लग रहा है। बाकी देख सकते हैं इधर में एक डीजी ये है, एक डीजी उधर में है, और एक डीजी यहाँ पे है। टोटल 3 डीजी है इस सेटअप को जो है बजाने के लिए। टोटल 3 डीजी लगेगा। तो बस आप लोग इस वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, और आप लोग ज़रूर से ज़रूर कमेंट करके बताएं कि वीडियो में जो टेस्टिंग होगा उसका कैसा साउंड टेस्टिंग लगा आप लोगों को। और देख सकते हैं यहाँ डीजी का कनेक्शन कुछ ऐसा है, ये मैंने यूनिक देखा, और आप लोग ये पहले भी देखे हैं इनका पता नहीं। बाकी मैंने यूनिक देखा, क्योंकि सारे लोग देखते हैं ये जो पूरे डायरेक्ट जो है कनेक्ट करते हैं, बट यहाँ देखिए नट से कनेक्ट किया गया है पूरा। बहुत ही हैप्पी लुक में, बहुत मतलब कोई प्रॉब्लम ना हो। और आप लोग ये भी देख सकते हैं जो बेस लगाया गया है, 49 बेस लगने के बाद भी यहाँ पे और भी सामान काफ़ी पड़ा हुआ है, जो कि बांधा नहीं गया है। तो बस मशीन वगैरह जो है स्टार्ट कर दिया गया है। सारा मशीन ऑन हो चुका है। अब बस कुछ ही मिनट में जो है टेस्टिंग हो जाएगी। तो आप लोग बस वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और हम जा रहे हैं सेटअप के फ्रंट साइड में, तो हम लोगों को टेस्टिंग दिखाते हैं।
तो फ्रंट से कुछ देखिए भैया का ये जय भोले का जो लोगो है, ये देखिए कुछ ऐसा है। ये लोगो कैसा लगा आप लोग ज़रूर से ज़रूर कमेंट करके बताएं। बहुत मुझे तो काफ़ी अमेजिंग लगा था ये लुक देख के शुरू बार में ही। तो आप लोग बस हमारी वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए और आप लोग को टेस्टिंग का मज़ा लीजिए। आप लोग टेस्टिंग का मज़ा लीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर शेयर करें। तो आप लोग बस टेस्टिंग देखिए, मशीन वगैरह जो है स्टार्ट हो भी गया है बस। चेक करते हैं, बेस को चेक, बेस चेक। दिमाग हिल जा रहा, क्या ये बोल रवि तेलो। सभी टेस्ट कंप्लीट। अब सभी डीजे सिस्टम एक साथ चलाते हैं।
Everybody sing.
बारातियों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं जय भोले डीजे CKP का तांडव। इलाका हमारा है, धमाका भी हमारा ही होगा। झारखंड का
feel the treble. सब हटने लगे दोस्तों। Treble test completed. सब साइड। Now feel the vocals. मैं तेरा दीवाना, तू मेरी दीवानी, बस यही है महाराजा की कहानी। Now feel the bass. DJ Jai Bhole present. चक्रधरपुर से। चाकू तरबूज पर गिरे या तरबूज चाकू पर, दोनों में कटना तो तरबूज को ही पड़ता है। अरे तो आना, वो फिल्म में हीरो क्या बोलता है? आई वेटिंग, आई वेटिंग। जान ले लेगा एकदम, इतना डेंजर बेस है।